अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में आपको ये क्लॉथ प्रो वॉशिंग मशीन है तो इसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे। तो आपको दिखाएंगे इसकी अनबॉक्सिंग करके। ये मशीन है वॉशिंग मशीन जो कि कपड़े धोने के लिए और कपड़े ड्राई करने के लिए इस्तेमाल होती है। तो इसकी हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।